हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? दोस्तों होम्योपैथ का एक टॉप मोस्ट मेडिसिन लेके आया हूँ ड्राई कफ के लिए। दोस्तों ये ड्राई कफ कैसा रहेगा कि खांसते खांसते गला ऐसा लगता है दोस्तों कि छिल गया है, बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाता है गला। इतना ज़्यादा ड्राई हो जाता है कि पानी पीने का मन करता है और पेशेंट जैसे ठंडे चीज़ में जाता है वैसे कफ जो है और बढ़ जाता है। तो दोस्तों ऐसे कंडीशन पे अगर खांसते खांसते गला दुखने, हार्शनेस ऑफ वॉइस हो गया और छाती दुखता है खांसते खांसते, ऐसे कंडीशन पे ब्राउनी अल्बा 30 पोटेंशियम आप सुबह दोपहर शाम दो बूंद ले सकते हैं। 5 से 10 दिन तक लीजिए, 100% आप खांसी पूरी तरह से गायब हो जाएगा।